फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप सब अच्छे हो गए। तो आज हम एक पेड़ अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। अमेज़ॉन से मंगाया है ये। ठंड के लिए है, वैसे ज़्यादा ठंड तो नहीं रुकेगी इसमें। जैसे कि ठंड जब जाने वाली होती है तब के लिए जैकेट ये सही है, फैशनेबल है। क्वालिटी वाइज सुपर, क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी। और लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। अमेज़ॉन से मंगाया है मैंने। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं, बाय बाय नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।